एक बार स्कूल में मैडम पढ़ाने लग रही कि बच्चों बताओ ताजमहल कहाँ पर स्थित है। सारे बच्चे बोले मैडम आगरा में। मैडम बोली गलत जवाब, ताजमहल गाजियाबाद में है। सारे बच्चे कंफ्यूज हो गए, एक दूसरे की मुंह की तरफ देखे और जाते ही ये बात अपने घर पे बताई। सारे माँ बाप इकट्ठे होके और हेडमास्टर के रूम में पहुंच गए अगले दिन कि आपकी मैडम गलत पढ़ा रही है, ताजमहल गाजियाबाद में बता रही है। हेडमास्टर बोलिया पहला तो सारे अपने बच्चों की फीस जमा कराओ, और दूसरा आप 6 महीने से बुलाए से भी नहीं आ रहे हो, और जब तक फीस जमा नहीं होगी ताजमहल तो गाजियाबाद में ही रहेगा।